अब जब हम मज़ा लेने आ ही गए थे तो सोचा एक टूर गाइड बना ली जाए। तो सुबह फजर के बाद निकलना और हाँ, पेट्रोल रात को डलवा लेना ज़रूरी नहीं है, लेकिन अगर हमारी तरह सुबह सुबह पेट्रोल पंप्स बंद हुए तो खैर आगे चलते हैं। इस्लामाबाद से सीधा सीधा जाना है कोटली सत्यां की तरफ और कोटली सत्यां का पहला बोर्ड देखते ही लेफ्ट मुड़ जाना। इस सिंगल रोड पे तकरीबन 8 से 10 किलोमीटर कवर करने के बाद आपको नजर आएगा कोटली सत्यां का बिल्कुल वैसा ही दूसरा बोर्ड। उससे पहले रुक कर सिमली डैम का नज़ारा करना मत भूलना। लेकिन जैसे ये बोर्ड नजर आए तो सिमली डैम के बाद लेफ्ट लाजमी हो जाना, ये जरूरी है, वरना अगर हमारी तरह 14 किलोमीटर ऊपर जाने के बाद रियलाइज हुआ तो वहाँ का नज़ारा खूबसूरत होने के बावजूद दर्द यहाँ सीने में होता है। और हाँ, अपने साथ 2-3 दोस्त पकड़ लेना, मर्जी है पकड़ लो तो अच्छा है, अकेले जाओगे तो मज़ा नहीं आएगा। तो आमिर, शिराजी और उसका कज़न अमार, अब्दुल्ला के दोस्त, यहाँ के दोस्त पर फोकस है क्योंकि इसकी वजह से कुछ अवाम की जलती ज़रूर है, लेकिन सारे पैसे इस दोस्ती के हैं। यहाँ कच्चे रास्ते पर जाते ही आपके दोस्त आपकी ड्राइविंग स्किल्स को फुल जज करेंगे, जैसा कि तो भाईजान हम लोग पहुँचे हैं, कहाँ पहुँचे मतलब बताओ। हम कोटली सतिया से बीसा वाटरफॉल की तरफ जो मोड़ आता है वो हम कर चुके हैं और ये 8 किलोमीटर का कच्चा, इतना कच्चा नहीं है लेकिन थोड़ा बम्पी रास्ता है। तो 8 किलोमीटर के बाद हम पार्किंग में पहुंचेंगे, उससे 5 मिनट की ट्रैक के बाद। इतना कच्चा रोड है, इतना कच्चा रोड है, रोड के हालात थोड़े से खराब हैं। खाली थी एक जाम करो, उसमें से भाई ने उसमें मारा। फजूल बात नहीं करते, रोड बहुत खराब है। तुम्हें क्या पता था, हमने देख रहे हो भाईजान रोड कारपेट रोड है, लेकिन फिर भी हर खड्डा हमने चेक करना है लाजमी एक दफ़ा कि खड्डे की गहराई कितनी है। देखो बात सुनो, ये रोड बनाई थी शहबाज शरीफ लोगों ने, अब उनकी कारकर्दगी को हमने सामने तो आवाम के लाना है, इस वजह से खड्डा चेक करा। उनकी कारकर्दगी को और सुजुकी वालों की कारकर्दगी को, आपने गाड़ी बना के भी दी थी और ये चेक कीजिएगा 1 2 3 और गाड़ी बंद होगी, गाड़ी बंद होगी, नहीं बचत होगी नहीं बंद होगी भाई। ये प्रो तो सामने हालात देख रहे, सबसे छोटे वाले में मैं मारता हूँ। बड़ी बात है, हवा में तो उड़ने से रही है तो गाड़ी, जहाज तो मैं लेके आया नहीं, कहते तो ले आता, लेकिन वो उसके पर पंचर थे, उसके पर पंचर थे, उसकी स्टेपनी में हवा नहीं थी। ये कौन ना, लेकिन आपने ब्रेक वहाँ पहुँच के लगानी है, वरना अगर कच्चे रास्ते में चढ़ाई पे गाड़ी रुक गई ना तो खैर ज़्यादा मसला नहीं है। कहा था ना 2-3 दोस्त पकड़ लो, किस दिन काम आएंगे। तो तकरीबन 15 से 20 मिनट का ट्रैक मतलब रास्ता रह गया, जो गाड़ी में थोड़ा सा इशू हो गया तो वो हम पैदल कवर कर रहे हैं। चढ़ाई नहीं चढ़ी थी भैया, साफ कहो ना। पीछे दे सकते हैं, आमिर बहुत ज़्यादा थक चुका है अभी इस वक्त वो व्लॉगिंग करना नहीं चाहता, बट मौसम इतना गर्म नहीं है, थोड़ी धूप है, लेकिन सुबह का टाइम है तो मौसम ठीक है। सो होपफुली 15 से 20 मिनट मैक्सिमम में आप डेस्टिनेशन पे पहुंच जाएंगे। ऑफिशियल स्टार्टिंग पॉइंट पर पहुंचने के बाद तकरीबन 15 से 20 मिनट का ट्रैक है, जिसके सीन्स देखें खुद ही। छोटी छोटी वाटरफॉल्स देख के डिसअपॉइंट नहीं होना, क्योंकि असल सीन तो हमेशा एंड पे ही होता है। तो इसी उम्मीद के साथ हम भी एक के बाद एक पत्थर पर चढ़ते गए और फिर नज़ारा कुछ ऐसा था।
के बाद सबसे पहले सीन्स के मजे लेना। भाई ने भी रख दिया सारा इक्विपमेंट पहले साइड पे और वाटरफॉल के मजे लिए, क्योंकि आए किस लिए हो भाई, सिर्फ वीलॉग थोड़ी ना बनाना है। तो फिर उसके बाद खूब सारा नहाना और फुटेज और फोटो सब कुछ बाद में, और ड्रोन से ब्यूटीफुल सा शॉट लेना। मतलब ले लो तो अच्छा है, क्योंकि सारे पैसे तो ड्रोन के हैं, वो भी अब्दुल्ला के दोस्तों के साथ। हाँ भाई, वीडियो बड़ी मुश्किल से पूरी की है, क्योंकि बार बार बाहर मोटरसाइकिलों का शोर। तो मेहनत की है भाई ने, तो लाइक, सब्सक्राइब, शेयर, कमेंट